हेलो इंजीनियर्स, वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ सिविल गुरुजी। सिविल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आप सभी का स्वागत है। मैं इंजीनियर मैकेनिक कॉर्पोरेट ट्रेनर आज आप सबका स्वागत करता हूं सिविल गुरुजी की दिल्ली ब्रांच से। जी हां, मैं बात कर रहा हूं सिविल गुरुजी की दिल्ली ब्रांच से, जहां पे हमारी ऑफलाइन ट्रेनिंग स्टार्ट हो चुकी है। हर किसी को अपग्रेड करने के लिए हर एक इंजीनियर यहां पे आके अपने आप अपग्रेड करता है, तो आप भी जल्दी कीजिए। अगर आप भी अपना अपग्रेड करना चाहते हैं तो सिविल गुरुजी ज्वाइन कीजिए। अब हम बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। तो आज का टॉपिक है बहुत ही यूनिक होने वाला है। जी हाँ, बहुत ही यूनिक टॉपिक है कि जो हर एक स्ट्रक्चर इंजीनियर को, हर एक साइट इंजीनियर को पता होना चाहिए कि जब मैं अपनी पूरी बिल्डिंग को पूरा एग्जीक्यूट करने वाला हूं ऊपर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग तक, तो मुझे उसी कनेक्टिविटी के लिए, जी हाँ, बात कर रहा हूं बिल्डिंग में जो स्टील प्रोवाइड कर रहा हूं वो पूरा स्टील को मैं एक बार प्रोवाइड नहीं कर पाऊंगा, तो उसके लिए मुझे लैब वहां पे करना पड़ता है, मुझे बार्स को वहां ज्वाइंट करना पड़ता है। तो कौन सा ज्वाइंट बढ़िया होता है? लैपिंग करूं वो बढ़िया रहती है कि अगर मैं सोचा कपलर प्रोवाइड करूं, जी हाँ, कपलर की बात करेंगे पूरी डिटेल्स में, या फिर मैं वहां पे करूं गैस प्रेशर वेल्डिंग, तो कौन सा मेथड बढ़िया है आज हम पूरा कैलकुलेट करेंगे। जी हाँ, मैंने पूरा डेटा रेडी किया आप लोगों के लिए कि किस तरीके से मैं मेजर कर सकता हूं, अपने डेटा को एनालाइज कर सकता हूं। तो बने रहिए वीडियो के साथ। अगर आप भी इस जोन को समझ गए तो इन फ्यूचर कभी भी आपको परेशानी नहीं होने वाली कि मेरा लैपिंग जोन बढ़िया रहेगा या मेरा कपलर जोन बढ़िया रहेगा या फिर मेरा गैस वेल्डिंग बढ़िया रहेगा। आज हम बात करते हैं प्रॉपर कैलकुलेशन के ऊपर। तो चलो मैं ले चलता हूं आपको स्क्रीन के ऊपर और हम पूरा डिटेल्स में देखेंगे किस तरीके से वर्क किया जाता है, किस तरीके से पूरी अपने जो मैथड कैलकुलेट करूंगा। तो सबसे पहले मैं चलता हूं स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले स्क्रीन है मेरे सामने, तो स्क्रीन आप देख रहे हैं कि मेरी बार्स है, कॉलम की बार है जो नीचे से यहां तक आई है, लेकिन यहां से मैंने इस जोन को एक और बार को स्टैंड किया है। एक और बार कौन सी? कि जहां पे मेरी जो बार्स है वर्टिकल लोड सेफली ट्रांसफर कर रही है यहां पे, कि जो ये वाली बार है मेरी, जो इसके ऊपर लगी है बार, ये अपना वेट इसको प्रोवाइड कर रही है। तो मेरा एक ये केस बनता है, इसको मैंने लिखा हुआ लैपिंग। सेकंड दिखाता हूं नीचे की तरफ, आप देख रहे हो कपलर, कि यहां पे मैंने जो लैपिंग करी थी, यहां पे लैपिंग नहीं करी कपलर के अंदर, यहां मैंने सिर्फ जोड़ा है। जैसे कि देख पा रहे हैं यहां पे ये कि मैंने एक बार को दूसरी बार जोड़ने के लिए इस कपलर का यूज किया है, तो इसको हम बोलते हैं कपलर जोन्स। थर्ड वन एक और चीज है जो अभी मार्केट में बहुत ज्यादा अवेलेबल हो चुकी है, इसको हम बोलते हैं गैस प्रेशर वेल्डिंग। आज हम बात करेंगे इन तीनों के बारे में कि कौन सा जोन बढ़िया है, कौन सा मेरा इकोनॉमिकल है, क्योंकि मैं एक इंजीनियर हूं और मुझे मेरा एम्प्लॉयर तब रखने वाला है जब मैं उसे पूरा सेफ फैक्टर बताऊंगा मैं अपनी बिल्डिंग का, कि मेरे लिए सेफ क्या है पूरी बिल्डिंग के लिए, और साथ साथ इकोनॉमिकल क्या है। इकोनॉमिकल स्टैंड्स फॉर कि बिल्डिंग को जब बना रहा हूं मैं तो बड़ा उसमें कम खर्चा लगेगा, उसकी स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा रहे। एज ए इंजीनियर मुझे पता होना चाहिए कि कहां पे मैं सेव कर सकता हूं अपने प्रोजेक्ट को। तो आइए चलते हैं दोबारा डिटेल में वर्क करते हैं इसके बारे में। दोबारा ऊपर चलता हूं स्क्रीन के ऊपर। तो स्क्रीन के ऊपर डेटा लिखा है, इस डेटा को थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं, थोड़ा क्विकली चलेंगे एक बार। डाया ऑफ बार लिखे मैंने यहाँ पे, देन लिखा है नंबर ऑफ लैब्स, कि मैंने एक पूरी बिल्डिंग का बीबीएस निकाला तो उसमें ऑलमोस्ट मेरे इतने लैब्स आए हैं, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया नंबर ऑफ लैब्स, कि हाँ मेरे लैब्स इतने आए हैं। नेक्स्ट वन लिखा हुआ लेंथ ऑफ लैब, कि अगर मैं लैब कर रहा हूं तो मुझे मिनिमम 50D करना होता है वहां पे, तो मैंने उसको कैलकुलेट किया है। सिर्फ और सिर्फ जो मेरा डाया था, डाया को मल्टीप्लाई किया मैंने 50 से, तो 8 के हिसाब से मेरा बनेगा 400 mm और 10 mm के डाई के हिसाब से मेरा बना 500 mm। तो पूरा ऐसे ही कैलकुलेट करके लिखा है मैंने यहाँ पे। एंड अगर लेंथ की बात करें, टोटल लेंथ बनी है मेरी, तो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया इस लेंथ को नंबर ऑफ लैब से, तो मेरा 48 आया। तो ऐसे ही मेरे सारे सेक्टर डिवाइड किए मैंने, तो मेरे पास टोटल लेंथ आ गई है मेरी बार्स की। अब मैंने क्या किया, मैंने बार का पर मीटर वेट निकाला है, तो ये यूनिट वेट है मेरा डायस के ऊपर 162। तो मैंने वही चीज की है कि इसके अंदर पूरा डेटा एंट्री कर दी मैंने कि मेरी 8 है, बार का वेट रहेगा 400 ग्राम, इसका 0.395 आएगा, तो एक्सेल मुझे राउंड अप करके दिखा रहा है। एंड अगर 10 की बार की बात करूं तो 0.62, 12 की बात करूं तो 0.89। तो पूरा डेटा ये तरह पूरा लिखा है मैंने। देन अब मैंने निकालना है टोटल वेट कितना लगा है मेरा, जो मैंने लैपिंग किया है। मैं इस जोन की बात कर रहा हूं कि यहां से लेके ये लैप मेरी एक्स्ट्रा लगी है, तो ये टोटल डेटा कितना आया मेरा नंबर ऑफ लैप के हिसाब से। तो मैंने सीधा किया वेट ऑफ 1 मीटर बार मल्टीप्लाई बाय टोटल लेंथ, तो मेरे पास टोटल वेट आ गया मेरा 18 kg। अब मेरे पास टोटल वेट आ गया, लैपिंग जो मैंने की है उसका वेट आ गया। अब मुझे निकालना है कॉस्ट, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे जो मुझे आज मार्केट रेट चल रहा है 50 रुपये का, 52 रुपये चल रहा है, तो मैंने उसके हिसाब से रेट को लिख दिया यहाँ पे कि पर केजी रेट मेरा इतना पड़ रहा है। तो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया 50 डिवाइड बाय टोटल लेंथ जो मेरी आई है, तो मेरे पास डेटा आ गया 948। तो ऐसे ही मैंने 8 से लेके 36 mm तक का मैंने क्या कर दिया, लैब जोन का डिवाइड किया, तो मेरे पास ये टोटल कॉस्ट आ गई है 2,74,439 रुपए। जी हाँ,
कि ये जो यहाँ से यहाँ तक की लैपिंग थी, तो टोटल नंबर ऑफ लैप्स थे मेरे 1290 एंड टोटल वेट जो बने मेरा 5756 kg मेरा स्टील लगा है। तो उसके साथ जो मेरे कॉस्ट पड़ा है 2,74,439 रुपए। तो ये आपने देखा सिर्फ जहां मैंने लैप किया है, तो वहां मैंने निकाला स्टील का वेट। अभी जो सेकंड केस आता है, सेकंड केस कौन सा, जो मैंने कपलर की बात कर रहा था आपसे। अब यहां पे कुछ कलर चेंज किया है, तो कलर चेंज करने पीछे एक ही मोटिव है। जब मैं लैपिंग कर रहा था तो मैंने ये बार जो है, तो मेरी बार एक्स्ट्रा लग रही थी, लेकिन जब कपलर कर रहा हूं तो कपलर में सिर्फ कपलर एक्स्ट्रा लग रहे हैं, मेरी बार एक्स्ट्रा नीचे की तरफ नहीं आ रही। तो उसी कैलकुलेशन के लिए सिर्फ मैंने कलर चेंज किया है। आइए मैं दिखाता हूं किस तरीके से किया है मैंने, कि डाया ऑफ बार सेम लिखा है मैंने, नंबर ऑफ लैप्स भी सेम लिखे हैं, लेकिन जो फर्क आया मेरा फर्क आया इस वाले एरिया में। इस वाले एरिया का नाम है कपलर कॉस्ट, कि यहां पे मुझे लैपिंग नहीं करनी पड़ी, मुझे यहां कपलर लगाने पड़े हैं। और इस कपलर के अंदर जो डेटा है कि जो ये प्राइस है पर कपलर का, मैंने लिखा है यहां मेंशन किया है हर एक डाया के हिसाब से, कि जो 8 का पड़ रहा है मुझे 35 रुपये कॉस्ट कर रहा है। अगर 16 डाया का ले रहा हूं मैं कपलर तो मुझे 40 रुपये कॉस्ट कर रहा है। अगर 36 डाया का ले रहा हूं मुझे 110 रुपये कॉस्ट कर रहा है। तो मैंने कुछ नहीं किया इसमें अलग, सिर्फ मैंने क्या किया, जो मेरी साइड पे जो नंबर ऑफ लैपिंग्स थी उसके हिसाब से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, पर नंबर ऑफ पीस मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ लैप्स। तो मेरे पास 4200 रुपये आ गए 8 एम के हिसाब से। तो मुझे टोटल डेटा निकाला जो मैंने इस तरीके से ही 36 के हिसाब से जो 16,500 पड़ा, तो टोटल मुझे कॉस्ट पड़ रहा है 87,350 रुपये। लेकिन यहां पे ही पूरी कैलकुलेशन खत्म नहीं होती। अब मुझे इसके अंदर एक और चीज ऐड करनी पड़ती है, कि जो आपको दिख रही होगी यहां पे, ये थ्रेडिंग, कि कपलर तो मुझे उसके अंदर थ्रेडिंग हो रखी है, जो चूड़ी बनी हुई है इसके अंदर, बट मुझे बार्स के अंदर मुझे ये थ्रेडिंग करनी पड़ती है। तो इसके लिए मुझे एक मशीन लगानी पड़ती है। मैं मशीन दिखाता हूं पहले आपको। वो मशीन मेरी कुछ इस तरीके की होती है, जिसको हम बोलते हैं लैथ मशीन। जी हाँ, लैथ मशीन। इसको सिर्फ स्पेशली हमारी ये रिंग्स बनाने के लिए यूज किया जाता है साइड के ऊपर। अब इसका क्या होता है, प्राइस मेंशन होते हैं अलग अलग। अब मेरी मिनिमम जो थ्रेड की लेंथ है, जो विड्थ की बात कर रहा हूं मैं, कि जो कपलर के अंदर मेरी बार्स घुसेंगी, इसका जो डिस्टेंस रहेगा इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक, तो 8 एम के लिए 55 mm, 10 के लिए 55 mm। जैसे जैसे डाया बढ़ता गया मेरा, तो नीचे हो गया 120 mm तक मेरा पहुंचा। अब मैंने क्या किया, लेबर ऐड करनी है मेरे को इसके अंदर। जी हाँ, पर एम मुझे कॉस्ट पड़ रही है 25 पैसा 8 एम वाली की, एंड 16 एम तक मुझे 25 पैसा पड़ रहा है। लेकिन जैसे मेरा डाया बढ़ा तो मेरा यहाँ पे लेबर कॉस्ट बढ़ गया, मुझे पर एम ये कॉस्ट पड़ रहा है 50 पैसे। देन मैं आखिरी तक पहुंचा 36 एम तक, तो 36 एम मुझे पड़ रहा है पर रुपी कॉस्ट। ये मैंने लिखा मार्केट रेट जो चल रहे हैं एज पर लेबर। तो मैंने क्या किया, सिर्फ यहाँ कुछ नहीं किया, इसमें जो डेटा था कि 55 जो मेरे क्या थी एमएम की लेंथ है, इसको मल्टीप्लाई कर दिया पर एमएम कॉस्ट पे मैंने, तो मेरे पास 13 रुपी पर कपलर कॉस्ट आ गया। तो ऐसे मैंने 36 एमएम का किया तो मुझे 120 रुपये कॉस्ट पड़ रहा है। तो जो टोटल किया मैंने, तो टोटल क्या किया मैंने, सिर्फ पर कपलर कॉस्ट को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया नंबर ऑफ लैप से। तो मेरे पास डेटा आ गया 8 एम के लिए 1650 रुपये। सेम इस तरीके से ही जब मैंने सेकंड 10 एम की बार पे आया तो मैंने पर कपलर कॉस्ट को मल्टीप्लाई कर दिया नंबर ऑफ लैप्स। तो मेरे पास ये डेटा पूरा आ गया नीचे तक। अब मेरे पास दो आए हैं अमाउंट। फर्स्ट वन अमाउंट मेरा ये था कि जहां पे मेरी कपलर की अमाउंट थी, जो मैंने कपलर के पैसे पे किए थे मैंने वो लिखा, एंड देन जो मेरी ये पर एम थ्रेडिंग का कॉस्ट है मैंने उसको ऐड कर दिया। तो टोटल कॉस्ट बना है मेरा 1,42,812 रुपए की। हाँ देखेंगे दोबारा, एक ये मेरा अमाउंट था, एक अमाउंट ये था मेरा, तो टोटल अमाउंट बन गया मेरा 1,42,812 रुपए। अब ये दोनों केस हमने देख लिए। अभी थर्ड केस जो है हमारा, अभी थर्ड केस में करते हैं हम गैस वेल्डिंग, जिसको बोलते हैं गैस प्रेशर वेल्डिंग। अभी ये हमारी थोड़ी डिफरेंट होती है, क्योंकि यहां पे हमने ना तो हमने लैब छोड़नी होती है, जो ये लैब हमें छोड़ी है, ना हमें लैब छोड़नी होती है, और ना ही हमें कुछ थ्रेडिंग करनी होती है। अभी बड़ी इकोनॉमिकल पड़ती है हमको। तो दिखाता हूं किस तरीके से, थोड़ा स्लाइड करता हूं आपके लिए ताकि आप अच्छे से देख पाए पूरी कैलकुलेशन को। तो सेम डेटा लिखा मैंने, डाया ऑफ बार मेरा सेम है, नंबर ऑफ लैब भी सेम है, बट यहां पे लिखा है मैंने गैस कॉस्ट, जिसको वेल्डिंग करने के लिए गैस लगती है, वो गैस है हाइड्रोजन प्लस इथाइल। अब मैंने क्या लिखा है, लेबर कॉस्ट लिखा है इसका। अब मैंने क्या लिखा है, ये मुझे गैस कॉस्ट पड़ रही है मुझे। अगर मेरी जो 8 इंच की बार है उसमें वेल्डिंग कर रहा हूं तो मुझे 5 रुपए कॉस्ट पड़ रहा है। वो इस एरिया के अंदर जो मेरी ये गैस यूज हुई है तो उसका कॉस्ट पड़ रहा है मुझे 5 रुपए। 16 तक मुझे 5 रुपए पड़ा राउंड, क्योंकि इसका अप्रोक्स ले लेते हैं हम। लेकिन उससे आगे जब डाया बढ़ा तो इसका डाया बढ़ गया तो इसका भी एरिया बढ़ जाएगा, क्योंकि मुझे इसका पूरा बॉन्ड जॉइंट बनाना है इसका। तो 7.5 रुपी, देन 25 एम का 11.3 रुपी, एंड 32 का 25.3। अब ये डेटा मैंने लिख लिया। अब यहां पे मैं ऐड कर रहा हूं इसके अंदर लेबर कॉस्ट भी, कि जो मुझे पर लैब के हिसाब से, अभी तक मैंने लिखा सिर्फ गैस का कॉस्ट, अब मैं लिख रहा हूं लेबर का कॉस्ट। तो लेबर कॉस्ट मैंने लिखा है 16 एम तक का 10 रुपए पर। जब मैं 20 एम पे आया तो यहां पे मेरा थोड़ा लेबर कॉस्ट बढ़ गया, तो ऐसे ही जो मैंने मार्केट के हिसाब से पूरा रेट ऐड ऑन कर दिया। अभी आप देखेंगे कि हमें मुझे कॉस्ट प्राइस निकालना है। तो कॉस्ट प्राइस के लिए मैंने क्या किया कि जो मेरा गैस का कॉस्ट था वो,
एंड जो मेरा लेबर कॉस्ट आया दोनों को मैंने प्लस कर दिया, तो 10 + 5 15। तो सेम डेटा ऐसे ही मैंने किया कि अगर मैं 36 mm पे आया तो 76 + 38 तो मेरा 114 रुपये आया। अब मुझे निकालना है टोटल अमाउंट। तो टोटल अमाउंट कैसे निकलेगा मेरा, कॉस्ट पर पीस मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ लैब्स। जैसे कि पता है कि मेरा एक लैब है, तो सेम मेरे लैब कितने बने हैं, 120 लैब बने हैं, तो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया इसको पर पीस कॉस्ट पे कि मुझे इतना कॉस्ट कर रहा है गैस का भी और लेबर का मिला के। तो टोटल मेरे पास जो डेटा बना है वो 44,189 रुपये बना। तो अभी इन तीनों में कंपेयर कर पा रहा हूं मैं कि मुझे दिख तो रहा है कि सबसे एक्सपेंसिव मुझे कौन सा पड़ रहा है। मैं दिखाता हूं जूम करके आपको। सबसे एक्सपेंसिव मुझे पड़ रहा है लैपिंग वाला जोन, जो 2,74,000 पड़ा मुझे। सेकंड वन जो कम एक्सपेंसिव पड़ रहा है मुझे वो पड़ रहा है कपलर, एंड जो थर्ड वन पड़ रहा है मुझे वेल्डिंग वाला। तो मुझे सिर्फ यहां से पता लग रहा है कि अगर मैं, इसमें एक फैक्टर यूज होता है जो एक आपको पता होना चाहिए कि फैक्टर ये वाला कि अगर मैं 8 से लेके 16 mm तक की बार को अगर वहां पे लैपिंग कर रहा हूं तो मुझे वहां पे मेरा जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है वो सेफ रहेगा। लेकिन जो 16 mm डाया से मेरी बड़ी बार है तो मुझे उसके लिए वहां पे कपलर सेफ रहेंगे, और एज वेल जो मेरी वेल्डिंग है वो दोनों ही केस मेरे सेफ रहेंगे, क्योंकि वहां पे जब मैं उसको एलडी बढ़ाता हूं तो मेरा जो स्टील कॉस्ट है वो मेरी कपलर कॉस्ट और वेल्डिंग कॉस्ट से बहुत ज्यादा पहुंच जाता है। तो उस केस में मुझे वहां पे लैपिंग अच्छी नहीं रहेगी मेरी वहां पे, तो वहां पे कपलर प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि मुझे अपनी बिल्डिंग को इकोनॉमिकल भी बनाना है कि मैंने खर्चा कम करना है और सेफ्टी भी पूरी प्रोवाइड करनी है। तो कुछ यही बातें थी इंजीनियर्स जो आपको शेयर करना चाहता था कि हर एक साइट इंजीनियर को ये डेटा पता होना चाहिए कि क्या मेरी बिल्डिंग के अंदर इकोनॉमिकल रहेगा और क्या मेरी बिल्डिंग के लिए सेफ रहेगा। तो अगर आप भी कंटिन्यूअस नॉलेज लेना चाहते हैं तो सिविल गुरुजी आपका स्वागत करता है दिल्ली ब्रांच से। तो सिविल गुरुजी की दिल्ली ब्रांच में आके अपने आप को अपग्रेड कीजिए। जहां तक रही मेरी बात, तो मैं आपके लिए ऐसा डेटा लाता रहूंगा, आपको टोटल नॉलेज प्रोवाइड करता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।